भाजपा सरकार उत्तर प्रदेश में किसानों के साथ अन्याय कर रही है। उन्हें उनकी फसल का बाजार मूल्य नहीं मिल रहा। किसान कई महीनों की मेहनत के बाद फसल को प्राप्त करता है, उसे बाजार में बेचता है। लेकिन उत्तर प्रदेश में अब किसान फसल के कम दाम के साथ साथ एक अन्य बड़ी समस्या से जूझ रहे हैं। दिन भर जहां किसान खेत में फसलों को बोता है, वहीं रात भर भी अब उसे खेत में बैठकर फसलों की सुरक्षा करनी पड़ती है। इस मुद्दे को लेकर प्रियंका गांधी वाड्रा अत्यंत चिंतित है। उन्होंने एक वीडियो को ट्वीट कर अपनी चिंता जाहिर की है। पहले आप इस वीडियो को ध्यान से देखिए। भयो किसान गैयन के पीछे आती भयो किसान आई रोटी खाए में बैठ गए ओ तन फोन आई गयो कानन में तन फोन आई गयो कानन में ठाड़ो है के दरवाजो ना पनई पैरी पावन में न पनई। वीडियो में आपको देखते ही पता चल गया होगा कि किस तरह किसानों को सर्द रातों में भी खेत में आग जलाकर व गाना गाकर चौकीदारी करनी पड़ रही है। आखिर भाजपा सरकार उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ किसानों को इस समस्या से निजात क्यों नहीं दिला रहे हैं? प्रियंका गांधी वाड्रा ने ट्वीट में यह भी लिखा है कि पूरे उत्तर प्रदेश में किसान आवारा पशुओं की समस्या से परेशान है। मुख्यमंत्री जी के कार्यक्रम में व्यवधान ना हो, इसलिए इंजीनियर रस्सी लेकर खड़े हैं। अरे एक रस्सी लाकर अपनी जिम्मेदारी को भी उससे बांध लीजिए। आखिर किसानों की फसल बर्बादी की जिम्मेदारी तो सरकार को लेनी ही पड़ेगी। आयुषी अरोड़ा, नई दिल्ली, जन की बात। लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए जन की बात और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।